आज स्पेशल छतु पनीर आलू तरकारी चलते स्टार्ट करवा। हेलो गाइस, नमस्कार, जय जगन्नाथ, वेलकम बैक टू माय न्यू चैनल गायत्री लाइफस्टाइल। जब मो वीडियो भल लगे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करबो तो मैं भूलबनी। चलते आज वीडियो स्टार्ट करवा। देखो प्रथम मसला बोली कौन कौन नहीं, जीरा टिके नहीं, कंचा लंका, पियाज, टमाटो, अदा रसुण टिके कुटी देते फ्लेवरटा भल आसवाई। ये सबको देकी आम अल्प टिके गोल्डन फ्राए खाली करेंगे, बेसी सिझेबेनी। देखो तो सब गोल्डन फ्राए हो गलानी। एबे सब आम गोटे प्लेट रे बाहर करी टिके ठंडा होगा रखिदेवा। एबे देखो छतु और पनीर को मुझे देखो गोटे कड़ाई रे तेल दे दीजिए। एबे आम जो पनीर को काटिकी रखिदेवा ताको एथिरे देदेवा और टिके एपट सेपट करदेवा टिके गोल्डन फ्राए होला पर्यंत। देन ताको आम गोटे प्लेट रे बाहर करदेवा। देखो मु पुणी कड़ाई तेल देकी छतु दे दीजिए। से हल्दी गुंड, मर्च गुंड और लुण देकी से पानी बाहरला पर्यंत फ्राए करदे। पानी बाहरला छतु को गोटे अलग प्लेट रे बाहर करदे। आम जो मसला सब फ्राए कर रखते मिक्सिंग जार देकी मिक्स करदे। देन देखो मुझे तरकारी प्रस्तुत कर कड़ाई तेल देकी दालचीनी आउ तेजपत्र देकी भल से फ्राए करदे। देन पियाज काट रखते पियाज देदेवे। पियाज को टिके फ्राए करदे टिके गोल्डन फ्राए होला पर्यंत। देन आम से शुखला लंका, हल्दी गुंड, गरम मसला, दालचीनी पाउडर, धनिया पाउडर सब से देदेवा। देन आम जो ग्राइंडिंग कर रखिଥିବା मसला को से और भल से मिक्स करदे। मसला रू जमी बास्ना बाहर स्टार्ट हो। देन आम काटिक रखिଥିବା आलू को आम जेहेतु फ्राए करना से मसला आम देकी भल से फ्राए करदे। देखो मो आलू सहित मसला को भल से कषि देती पूरा चिकेन भाई देखा जाऊना। आम ए टेस्ट अनुसार लुण भी देदेवा। देन भल से फ्राए करदे एपट सेपट करके। देन आम पानी से देदेवा आपण क्वांटिटी अनुसार। आम जेहेतु आलू को कषि देते से दल सीधा हो जाए आम पानी देला आउ टिके वेट करदे पानी फुटिके आलू सिझिला पर्यंत। देन आम से भाजिकी रखिଥିବା मशरूम आउ पनीर को से ऐड करदे। देन टिके गोल टिके फुटला पर्यंत छाड़े। गरम मसला ऊपर देदेवे और देखिए आपण तरकारी पूरा भल से रेडी हो। आपण रुटी भात सहित भी खाई पारे। बहुत टेस्टी आउ यमी भी लगे। पूरा होटेल भली टेस्ट आसो। थरे मो स्टाइल एमती बनैकी टेस्ट करूँ। आ मत निश्चय कमेंट माध्यम जानवे मो रेसिपी आपको केमी लगुच।